from union and intersection of two sets. As in the previous lecture, we see that A union B means of that A union B, A number of element in set A are set of B, means all element which is included either A or B. And A intersection B means of that number of element which included both A and B. A and B. And A minus B means of that A minus B means this set. It means of that only A. और अगर हमें A माइनस B के एलिमेंट्स को फाइंड आउट करना है तो सेट A के एलिमेंट्स में से हम किस एलिमेंट्स को रिमूव करेंगे, सेट ऑफ A इंटरसेक्शन B के एलिमेंट्स को यदि हम रिमूव कर दें तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, नंबर ऑफ एलिमेंट विच इंक्लूडेड इन A माइनस B, मीन्स ऑफ दैट नंबर ऑफ एलिमेंट in A minus B will be equal to number of element of A minus number of element of A intersection B. Similarly, A intersection number of element of B minus A is equal to B minus A means of that this is A and this is B. Then this shaded portion is represented by B minus A. Means if we wants to find out the formula of how to find the number of element of B minus A, means of that total number of element which is included in B minus of number included in set A intersection B. So its formula is number of element in set B minus number of element of A intersection B. This is formula for number of element of B minus A. So हमने first formula derive किया है यहाँ पे, number of element of A minus B will be equal to number of element of A minus number of element of A intersection B. सेकेंड फॉर्मूला जो हमने डिराइव किया, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ डी माइनस ए इज इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी. नाउ इफ यू वांट्स टू फाइंड नंबर ऑफ एलिमेंट विच आर इंक्लूडेड इन ए यूनियन बी, तो फर्स्ट वी ऐड नंबर ऑफ एलिमेंट विच इज इंक्लूडेड हियर. Second, we add number of element which is included here. Third, we add number of element which is included here. Means number of element of A union B is equal to number of element of A minus B plus number of element of A intersection B plus number of element of B minus A. Okay. Now, अभी जो हमने first two formula इसके previous में derive किया उसकी values को यदि हम यहाँ substitute करें तो number of element of A minus B हमारे पास क्या था, number of element of A minus number of element of A intersection B. उसे लिखें तो number of element of A union B is equal to number of element of A minus number of element of A intersection B. This is for number of element of A minus B. Second, हम set में किसको include करेंगे, अब A intersection B dash के elements को include करें तो number of element of A intersection B. Third, number of element which is included in this set B minus A means number of element of B minus number of element of A intersection B. Number of element of B minus number of element of A intersection B. When we simplify it,
यदि हम इसे सिंप्लीफाई करें तो हमें क्या मिलेगा, दिस विल बी कैंसिल टू ईच अदर, इट्स गिव नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। यदि हमें निकालना है कि हाउ मेनी एलिमेंट्स इज इंक्लूडेड इन ए यूनियन बी, तो हम कैसे निकालेंगे, विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी। सो वी डिराइव द थ्री फॉर्मूलाज, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए माइनस बी मीन्स ओनली ए विच इज इंक्लूडेड इन सेट ए ओनली, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी माइनस ए मीन्स ओनली बी, एंड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी मीन्स इंक्लूडेड बॉथ ए एंड बी, बॉथ ए एंड बी, एंड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए यूनियन बी मीन्स ऑफ दैट इंक्लूडेड बॉथ सेट ए आर बी, ए आर बी आर एट लीस्ट ए एंड बी। Sometimes we write A minus B set like as A intersection of B dash. These two sets are equal. Why? Because A intersection B dash means of that if this is set U, this is set A and this is set B, then B dash means this all element which is not contain element of B, this all element other than set B. And intersection of A means this is set A ke all elements ko agar hum shaded kare, so this portion is having the double shaded line, this portion having the double shaded line means this set is same as A minus of B, means these two sets are equal, number of element of A intersection B is same as number of element of A minus B, number of element of A minus B means of again number of element of A intersection of B, and the same number of element of B minus A is equal to number of element of B intersection A dash. B minus A and B intersection A dash is the same set. B intersection A dash means again with the help of the Venn diagram, यदि ये हमारा U set है and let this is set A and let this is set B, तो B means of that set B के पोर्शन को यदि हम शेडेड करें तो दिस इज अवर B सेट, B सेट। यदि हम सेट A डैश के एलिमेंट को शेडेड करेंगे तो अदर देन सेट A, जो सेट A में इंक्लूड नहीं होगा वहाँ पे अगर हम शेडेड लाइन ड्रॉ करें तो दिस इज अवर A डैश, A डैश। और इंटरसेक्शन मीन्स ऑफ दैट एन एलिमेंट विच इंक्लूडेड बॉथ बी एंड ए डैश मीन्स डबल शेडेड पोर्शन जहाँ पे हमारा होगा वही हमारा कौन से सेट को रिप्रेजेंटेशन करेगा, बी माइनस ए सेट को क्या करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, मीन्स दिस इज सेम एज बी माइनस ऑफ ए, तो बी इंटरसेक्शन ए डैश इज द सेम सेट एज बी माइनस ए। ओके, तो हमने जो अभी तक फॉर्मूला डिराइव किया, फर्स्ट फॉर्मूला हमने डिराइव किया नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए माइनस बी, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी माइनस ए, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए यूनियन ऑफ बी एंड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी डैश, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी इंटरसेक्शन, बी इंटरसेक्शन ए डैश। This set and this set are equal, this set and this set are equal. It means that only A, it means that only B,
इट मीन्स दैट एट लीस्ट ए आर बी, एट लीस्ट मीन्स आइदर ए आर बी आर बॉथ एंड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी का मीनिंग क्या होगा हमारे पास, ऑल एलिमेंट विच इज इंक्लूडेड ए एंड बी. नाउ अगर हम थ्री सेट से रिलेटेड क्वेश्चंस को करें, लेट ये हमारे थ्री सेट के वेन डायग्राम को यदि हम लेना चाहेंगे, ये फर्स्ट सेट ए, दिस इज सेकेंड सेट बी, दिस इज थर्ड सेट सी. If he wants to derive the formula of number of element of A in union B union C, number of element of A union B union C means, सबसे पहले हम सेट A के एलिमेंट्स को लेंगे, then सेट B के एलिमेंट्स को लीजिए आप, this is सेट B के एलिमेंट को लिया हमने, number of element of A प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी, लेकिन ये पोर्शन हमारा डबल आ रहा है. हमें अगर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी को काउंट करना है तो इस पोर्शन में से हमें केवल वन टाइम्स क्या करना पड़ेगा, इस पोर्शन को रिमूव करना पड़ेगा. ये कौन सा पोर्शन है हमारे पास, नंबर ऑफ एलिमेंट विच इज इंक्लूडेड ए एंड बी बॉथ, मीन्स नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी. नाउ नंबर ऑफ एलिमेंट विच इंक्लूडेड इन सी विल बी इक्वल टू, ये हमारे सी के एलिमेंट्स को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है. यदि हमने सी को भी शेडेड किया तो यहाँ पे इस वेन डायग्राम में यदि आप देखेंगे तो सबसे फर्स्ट हमने नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सेट ए लिया था, तो नंबर ऑफ एलिमेंट इन सेट ए विल बी इक्वल टू प्लस किसको किया हमने, नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सेट बी किया प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट क्या करेंगे आप सी. लेकिन जहाँ भी डबल पोर्शन आ रहा है उसको रिमूव कर दीजिए. पहले आ रहा है फर्स्ट ये ए इंटरसेक्शन बी, यहाँ ये जो स्मॉल पोर्शन हमारा आ रहा है, इस स्मॉल पोर्शन में थ्री शेडेड लाइन आ रही है, थ्री लाइन शेडेड आ रही है. बट इस पोर्शन में अगर देखें तो सबसे पहले दो लाइन शेडेड है तो उसको माइनस करेंगे हम, माइनस ऑफ नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी. अब इस पोर्शन को इस डबल लाइन शेडेड पोर्शन को रिमूव करेंगे तो ये सिंगल पोर्शन में आएगा, बट यहाँ पे दो लाइन आपकी से वो रह जाएगी, डबल शेडेड पोर्शन रहेगा यहाँ पे, लेकिन ओनली वन शेडेड पोर्शन रहेगा यदि हम नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी इंटरसेक्शन सी को हटाएंगे. नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी इंटरसेक्शन सी माइनस, अब इस पोर्शन के लिए लिखते हैं नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ A इंटरसेक्शन C. तो यदि हम इन तीनों को यहाँ से माइनस करें, मीन्स ये पूरे पोर्शन में कितने एक ही लाइन शेडेड पोर्शन बचेगी, क्योंकि हमने A इंटरसेक्शन B को हटाया, यहाँ से भी A इंटरसेक्शन C को हटाएंगे तो वन शेडेड लाइन पोर्शन बचेगा, यहाँ से भी अगर हम इसको हटाएंगे तो वन शेडेड लाइन पोर्शन बचेगा, और यहाँ से तीनों के तीनों शेडेड पोर्शन क्या हो जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे. लेकिन हमें अगर अभी तक हमने जब इस फॉर्मूला को डिराइव किया तो ओनली ये पोर्शन आपका आएगा, ओनली दिस पोर्शन आ रहा है आपका, ये पोर्शन आ रहा है आपका, ये पोर्शन अदर कलर लेते हैं थोड़ा, ये पोर्शन आपका आ रहा है, ये तीनों की तीनों जो शेडेड पोर्शन है वो हमारे क्या हो गए, कैंसिल हो गए. तो दिस इज अवर ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी पोर्शन, तो हैंस वी एड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी. यदि हम इसको ऐड कर दें तो पूरे शेडेड पोर्शन में हमारा वन शेडेड लाइन बच जाएगा, तो ये किसके एलिमेंट को शो करेगा, ऑल एलिमेंट विच इज इंक्लूडेड आइदर ए आर बी आर सी. तो सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन ए यूनियन बी यूनियन सी. क्लियर हुआ, सबसे पहले हमने सेट ए को शेडेड किया, फिर सेट बी को शेडेड किया, फिर सेट सी को शेडेड किया, फिर जहाँ डबल शेडेड लाइन आ रही थी उसमें से वन टाइम्स हमने इसको हटाया, वन टाइम्स इसको हटाया, वन टाइम्स इसको हटाया. जब हम वन टाइम्स इसको रिमूव कर रहे हैं तो हमारे ये ऑल पोर्शंस क्या हो जा रहे हैं, रिमूव हो जा रहे हैं, कहाँ पर से, जहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ
ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी आपका आ रहा है ये वाले पोर्शन से, ऑल एलिमेंट्स क्या हो जा रहे हैं, रिमूव हो जा रहे हैं, इसलिए हमने वन टाइम्स इस ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी को क्या किया, ऐड किया। हैंस द फॉर्मूला ऑफ नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ बी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए बी इंटरसेक्शन सी नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन सी बट एड वन टाइम्स नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी। आइए अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। वी स्टार्ट फ्रॉम एक्सरसाइज एक्सरसाइज 1.6 के फर्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। यहाँ पे हम एक्सरसाइज 1.6 के फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, व्हाट इज द गिवन हियर, इफ एक्स एंड वाई आर टू सेट्स सच दैट टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट इन सेट एक्स इज इक्वल टू 17 इन वाई इज 23 एंड नंबर ऑफ एलिमेंट इन एक्स यूनियन वाई इज इक्वल टू 38 फाइंड द एलिमेंट ऑफ एक्स इंटरसेक्शन वाई। तो सो फर्स्ट वी नो दैट द फॉर्मूला ऑफ नंबर ऑफ एलिमेंट इन एक्स इंटरसेक्शन यूनियन वाई विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट इन एन एक्स यूनियन वाई इज इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एक्स प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ वाई माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एक्स इंटरसेक्शन ऑफ वाई। पुट हियर नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एक्स हियर 17 नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एक्स यूनियन वाई इज इक्वल टू 38 एंड दिस इज अवर 17 एंड दिस इज अवर 23 एंड नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एक्स इंटरसेक्शन वाई को हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। लेटस इट इज ए, तो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन 38 प्लस इज इक्वल टू 17 प्लस 33 अगर हम करें तो क्या हो जाएगा हमारे पास टोटल 40 माइनस ऑफ ए। हैंस आफ्टर सिंप्लीफिकेशन ही हमें क्या देगा, वैल्यू ऑफ ए विल बी इक्वल टू 40 माइनस 38 इट इज इक्वल टू 2। ए मीन्स ऑफ दैट नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ विच इंक्लूडेड इन द सेट एक्स इंटरसेक्शन वाई। ओके सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पे। सेकेंड आप इसी प्रकार करेंगे बाय द यूजिंग ऑफ फार्मूला। क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं, इन ए ग्रुप 400 पीपल, इन ए ग्रुप मीन्स ऑफ दैट बॉस सेट ए एंड बी, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे टू सेट गिवन है, 250 कैन स्पीक हिंदी एंड 200 कैन स्पीक इंग्लिश, हाउ मेनी पीपल कैन स्पीक बॉथ हिंदी एंड इंग्लिश। बॉथ हिंदी एंड इंग्लिश मीन्स अगर हम सेट जो स्पीक टोटल 250 पीपल कैन स्पीक हिंदी मीन्स हम यहाँ पे क्या लेंगे, नंबर ऑफ पीपल इन इंक्लूडेड इन एच हिंदी इज इक्वल टू कितना ले ले हम 250। नेक्स्ट नंबर ऑफ पीपल हु कैन स्पीक इंग्लिश विल बी इक्वल टू हमें कितना गिवन है 200। नंबर ऑफ पीपल इन बॉथ जो कि इंग्लिश भी बोल रहे हैं और हिंदी भी बोल रहे हैं वो टोटल हमें यहाँ पे कितना गिवन है 400। हमें क्या फाइंड आउट करना है, नंबर ऑफ एलिमेंट इंक्लूडेड इन एच इंटरसेक्शन ई फाइंड आउट करना है, अगेन विद द हेल्प ऑफ फॉर्मूला। नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एच यूनियन सी विल बी इक्वल टू उसको हम यूज़ करेंगे नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ एच प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ ई, तो हमारा डायरेक्ट क्या आ जाएगा आंसर आएगा। तो सबसे फर्स्ट नंबर ऑफ एलिमेंट इंक्लूडेड इन एच यूनियन E will be equal to 400 is equal to number of element included in Hindi set plus number of element which included in English set minus to find number of element of H intersection E। इसको हम simplify करें तो हमें ये answer मिल जाएगा। After simplification हमें क्या मिल जाएगा 400, ये total हमारा 450 होगा, this is 400, 450 में से 400 हम subtract करेंगे तो आवर आंसर इज 50। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी सेम इसी प्रकार है, उसे करिए आप। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इन ए ग्रुप 70 पीपल, टोटल 70 पीपल हैं, 37 लाइक कॉफ़ी 52 लाइक टी एंड ईच पर्सन लाइक एट लीस्ट वन ऑफ द
टू ड्रिंक्स, मतलब सारे जो पीपल्स यहाँ 70 पीपल्स इंक्लूड हो रहे हैं, आइदर वो या तो कॉफ़ी लेते हैं या तो क्या लेते हैं, टी। मीन्स ये जो वैल्यू दी है हमें, किसकी वैल्यू दी है, अगर कॉफ़ी को अगर हम सी से इंडिकेट कर लें एंड टी को अगर हम टी सेट से इंडिकेट कर दें, तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमको क्या गिवन है, नंबर ऑफ एलिमेंट इन सी मीन्स कॉफ़ी इज इक्वल टू कितना गिवन है हमें, 37। नंबर ऑफ एलिमेंट लाइक टी विल बी इक्वल टू हमें कितना गिवन है, 52। एंड टोटल नंबर ऑफ पीपल मीन्स सी यूनियन टी विल बी इक्वल टू हमें कितना गिवन है, 70। अगेन बाय यूजिंग द फॉर्मूला हम सी इंटरसेक्शन टी की वैल्यू उसको क्या कर लेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे। तो इसे आप कर लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर अब 7 करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 7 में क्या गिवन है, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। इन ए ग्रुप ऑफ 65 पीपल, 40 लाइक क्रिकेट, 10 लाइक बॉथ क्रिकेट एंड टेनिस, हाउ मेनी लाइक टेनिस ओनली एंड नॉट क्रिकेट, हाउ मेनी लाइक टेनिस। तो हमें टोटल नंबर ऑफ जो अगर वो दिया है, सी इज इंडिकेट, सी इंडिकेट फॉर क्रिकेट, हाउ मेनी पीपल लाइक क्रिकेट, 40, एंड टोटल 10 लाइक बॉथ क्रिकेट एंड टेनिस, 10 लाइक बॉथ क्रिकेट एंड टेनिस, एंड टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सी यूनियन टी विल बी इक्वल टू हमें क्या गिवन है, 65। तो अगेन हम इस फॉर्मूला का यूज़ करते हुए अब इसको वेन डायग्राम से सॉल्व करने की थोड़ा कोशिश करते हैं, अनदर वे से सॉल्व करते हैं। हमको क्या गिवन है यहाँ पे, 10 लाइक बॉथ क्रिकेट एंड टेनिस ऐसे लें, एंड 40 पीपल लाइक क्रिकेट मीन्स अगर 40 पीपल क्रिकेट लाइक करते हैं तो यहाँ रिमेनिंग हमारे पास कितने बचेंगे, 30। एंड 65 पीपल हैं जो सब पूरा आइदर क्रिकेट खेलते हैं या टेनिस खेलते हैं, तो टोटल यहाँ पे कितने इंक्लूड हो गए हमारे पास, टोटल 40 पीपल हो गए। तो रिमेनिंग हमारे पास 65 में से यदि हम 40 को माइनस करेंगे तो रिमेनिंग हमारे पास कितना बचेगा, 25। ओके, 25। तो यहाँ पे अगर आप 10 ऑलरेडी इंक्लूड कर चुके हैं सेट टी में, तो रिमेनिंग यहाँ पे आप किसको इंक्लूड करेंगे, 15 को इंक्लूड करेंगे। ओके, तो यहाँ पे आपके पास जो आएगा 40 प्लस 10 55 आ रहा है, समथिंग रॉन्ग हियर, 10 लाइक बॉथ, 40 लाइक क्रिकेट, देन 30 प्लस 40 65। फोर्टी को तो हमने यहाँ पे इंक्लूड कर लिया, 65 में से अब 40 को हम माइनस करेंगे तो रिमेनिंग हमारे पास यहाँ पे कितना आना चाहिए, अब 25। ओके, तो टोटल अगर हमें जो क्वेश्चन बोल रहा था, हाउ मेनी पीपल लाइक, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाउ मेनी पीपल लाइक ओनली टेनिस, तो ये हमारे पास क्या था, सी, और ये हमारे पास क्या था, टी। तो ओनली टेनिस मीन्स हाउ मेनी पीपल लाइक ओनली टेनिस, 25। ओके, और हाउ मेनी पीपल लाइक टेनिस, तो हाउ मेनी पीपल लाइक टेनिस, टोटल 35। यदि हम इसको फार्मूला बेस्ड करना चाहें तो कैसे करेंगे, सबसे फर्स्ट हम निकालेंगे नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सी यूनियन टी विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सी प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ सी इंटरसेक्शन टी। 65 इज इक्वल टू 40 प्लस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी माइनस 10। 40 माइनस 10 इज 30, और 65 माइनस 30 करेंगे तो नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ हमें क्या मिल जाएगा, सेट, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, 35। 65 माइनस 30 विल बी इक्वल टू नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी इज इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास, 35 आ गया। नेक्स्ट हमारे पास ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है, हाउ मेनी लाइक टेनिस ओनली, हाउ मेनी लाइक टेनिस ओनली,
हमें क्या करना पड़ेगा, टी माइनस ऑफ सी फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी माइनस नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी इंटरसेक्शन सी इज इक्वल टू 35 माइनस 10, इट इज इक्वल टू 20। ओनली टी यदि हमें फाइंड आउट करना है तो हम नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी में से नंबर ऑफ एलिमेंट ऑफ टी इंटरसेक्शन सी को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसी के बेस पे आगे और बनाइएगा, इसके एग्जांपल क्वेश्चन भी इस एक्सरसाइज को करिए।